my name is Karan Sidana. Welcome back to the class of physics. This is the lecture number 2. We are continuing the chapter force and laws of motion. This is the chapter number 2 for the 9th class. We have already covered in the first lecture. If you haven't seen my first lecture, please visit the first lecture. Link is in the description box below. After that, please continue with this lecture. In the first lecture, we have studied force, the types of force. These are the two types of force. One is balanced and another is unbalanced force. We have studied the inertia. Inertia kya hota hai? It is a property of the object such that if the object is at rest, it will remain at rest. If the object is in motion, it will remain in motion unless an external force applied on it. Okay, and we have done there are the three types of inertia: inertia due to rest, inertia due to motion, and inertia of the direction of motion. This was a quick recap of the lecture number 1. Today we will continue with the Newton's laws of motion. As you know, the chapter name is force and the laws of motion. We have already covered the force part, we have already done the force, and we will now continue with the Newton's laws of motion. So please take your notebook with a pen and start noting the chapter. So heading lagaiye Newton's first law of motion. Those students which have done the first lecture properly, जिन्होंने first lecture अच्छे से देखा है, उनको ये बात अच्छे से समझ आएगी जो अब मैं बोलने वाला हूँ. We have already done this first law of motion. कैसे? We have done ना inertia word. Inertia क्या होता है? It is a property. ये वाला आपको अच्छे से याद होगा. Inertia क्या होता है? That basis inertia. There is a law which is called Newton's first laws of motion. Please firstly write down the statement of the Newton's first law of motion. Then ultimately you will know what the Newton want to say for the first law of motion. Okay. The Newton's first law of motion statement says if the object is at rest, it will remain at rest, and if the object is in motion, it will remain in motion in same direction until an external force applied on it. ये वाली statement अगर आपको याद हो, we have done in the inertia. इनर्शिया की जो डेफिनेशन लिखी थी उसमें ये वाली डेफिनेशन भी आई थी. दिस इज द न्यूटन फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन. न्यूटन सेज कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट में है, इट विल रिमेन एट रेस्ट. अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है, इट विल रिमेन इन द मोशन. उसी डायरेक्शन में मूव करता रहेगा. कब तक? जब तक उसके ऊपर एक एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगती. अनटिल एन एक्सटर्नल फोर्स अप्लाइड ऑन इट, द ऑब्जेक्ट विल कंटिन्यू टू मूव इन द सेम डायरेक्शन. ओके, दिस वॉज द न्यूटन फर्स्ट लॉ. Please write down the statement on your notebook. After this, let me ask you a question. Suppose I have two bags. दो बैग है मेरे पास, A and B. In first bag, I have one book of physics, one book of chemistry. बस. And in bag B, I have three books of physics and five books of केमिस्ट्री. इफ आई आस्क यू द क्वेश्चन कि इन दोनों बैग में से आउट ऑफ ए एंड बी विच इज इजी टू पिक, कौन सा बैग हम इजिली उठा सकते हैं? अगर दो बैग पड़े हैं, कौन सा बैग इन दोनों में से इजिली उठा सकते हैं? तो इसका आंसर आएगा ए. ए को हम इजिली उठा सकते हैं. ऑब्वियसली मीन्स टू से अपन ने इनर्शिया की बात पढ़ी हुई है. इनर्शिया क्या होता है? इट इज अ प्रॉपर्टी ऑफ द ऑब्जेक्ट. अब ध्यान से अगर सुनो कि अगर दोनों बैग पड़े हुए हैं, इन दोनों में से किस ऑब्जेक्ट का, किस बैग का मास ज्यादा होगा? मास किसका ज्यादा होगा? बी का, है ना? मास किसका ज्यादा होगा? बी का. किसका मास कम होगा? ए का. अगर इन दोनों में से पूछू तो इनर्शिया किसका ज्यादा होगा? ऑब्वियसली बी का इनर्शिया ज्यादा होगा, है ना? इनर्शिया किसका ज्यादा होगा? बी का. सो हियर वी कंक्लूड वन थिंग दैट मोर इज द मास,
ये वाली लाइन अपने नोटबुक के ऊपर लिखनी है, मोर इज द मास, मोर विल बी इनर्शिया, मोर विल बी द मास, मोर विल बी द इनर्शिया। जितना मास ज्यादा होगा उतना इनर्शिया भी ज्यादा होगा, ठीक है। अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं कि आई हैव अ टू कॉइन, वन इज वन रुपी, एक एक रुपए का कॉइन है, एक पांच रुपए का कॉइन है, आउट ऑफ दीज टू विच हैज मोर इनर्शिया, तो आंसर इज फाइव, बिकॉज फाइव रुपी कॉइन हैज मोर मास, है ना। फाइव रुपी का जो कॉइन होता है वो उसका मास ज्यादा होता है एज कंपेयर टू वन रुपी कॉइन, ओके। और एक क्वेश्चन, बाइसाइकिल और कार, बाइसाइकिल और कार में से, बाइसाइकिल और कार में से किसका इनर्शिया ज्यादा होगा, कार का इनर्शिया ज्यादा होगा, कार का मास ज्यादा है तो कार का इनर्शिया भी ज्यादा होगा। अगर मैं पूछूं कि बाइसाइकिल और कार दोनों खड़ी हुई है ऑन अ वन प्लेस और दोनों को धक्का देना है, दोनों को धक्का देना है, वी हैव टू अप्लाई सम फोर्स ऑन बाइसाइकिल ऑन अ कार, वी हैव टू अप्लाई द सेम फोर्स ऑन द कार एंड ऑन द बाइसाइकिल, आउट ऑफ दीज टू कौन सा जल्दी हिल जाएगा, कौन सा जल्दी मूव कर जाएगा, तो आंसर इज बाइसाइकिल। इसका क्यों आंसर बाइसाइकिल है, क्योंकि बाइसाइकिल का जो इनर्शिया इट इज अ लेस, उसको आसानी से मूव कर सकते हैं, उसकी जो स्टेट ऑफ रेस्ट है उसको हम चेंज कर सकते हैं इनटू द स्टेट ऑफ मोशन बाय अप्लाइंग द लेसर फोर्स, ठीक है। मींस अगर इनर्शिया ज्यादा होगा देन वी हैव टू अप्लाई मोर फोर्स, ठीक है। मोर इज द मास, मोर विल बी द इनर्शिया, देन मोर फोर्स विल बी अप्लाइड, ठीक है। तो मोर फोर्स विल बी अप्लाइड, ये वाली लाइन आपको नोटबुक के ऊपर अच्छी तरह ऐसे ही लिख लेनी है, इसके ऊपर एक बॉक्स बना लेना, हाईलाइट कर देनी है, ठीक है। ये वाली इसको इसके ऊपर स्टार भी अगर लगाना हो तो लगा सकते, ठीक है। अब एक और एग्जांपल ऐसी बाइसाइकिल और कार की, बाइसाइकिल और कार इस पहले वाले केस में तो खड़े हुए थे, दे वर स्टेइंग एट द रेस्ट पोजीशन और द स्टेशनरी पोजीशन। अब मैं एग्जांपल चेंज कर देता हूं, बाइसाइकिल है और एक कार है, दोनों एक कांस्टेंट स्पीड के साथ मूव कर रहे हैं, ठीक है। अगर इन दोनों को रोकना है, इफ यू हैव टू स्टॉप द कार एज वेल एज द बाइसाइकिल, इन विच केस वी हैव टू अप्लाई लेस फोर्स, अगर दोनों को रोकना है तो बाइसाइकिल को अगर कम फोर्स भी लगाएंगे तो रुक जाएगी, बट इन केस ऑफ कार हमारी धजियां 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 उड़ जाएगी, वी कैन बी डाइड, ठीक है। इसका मतलब है कि बाइसाइकिल को रोकना भी आसान है, बाइसाइकिल को चलाना भी आसान है एज कंपेयर टू कार, क्यों, बिकॉज कार हैज मोर मास एंड कार हैज मोर इनर्शिया, देयरफॉर वी हैव टू अप्लाई द लेसर फोर्स टू चेंज द स्टेट, चेंज द स्टेट में चाहे रेस्ट इन मोशन चाहे मोशन से रेस्ट। सो ये वाली लाइन अच्छे से समझ लग गई ना, कि मोर इज द मास, मोर विल बी द इनर्शिया, देन मोर फोर्स वी हैव टू अप्लाइड टू चेंज स्टेट, ठीक है। कि स्टेट को चेंज करना, हम स्टेट कौन सी वाली है जी, स्टेट ऑफ रेस्ट या स्टेट ऑफ मोशन कोई भी, ठीक है। प्लीज नोट इट डाउन, ये वाली चीज को नोट डाउन कर लो अपनी नोटबुक के ऊपर, ठीक है। दीज आर द एग्जाम्पल्स, ठीक है। इसकी एग्जांपल्स को अपनी वर्डिंग में नोट डाउन कर लेना, ये होगी हमारी फर्स्ट एग्जांपल, ये होगी हमारी सेकंड एग्जांपल, ये होगी हमारी थर्ड एग्जांपल। एक तो होगी बैग्स वाली, सेकंड होगी कॉइन्स वाली, थर्ड होगी बाइसाइकिल एंड कार वाली, ठीक है। आप में से इन इस क्वेश्चन का आंसर कैसे लिखोगे, आउट ऑफ ए एंड बी विच हैज मोर इनर्शिया, बी बैग हैज मोर इनर्शिया, आउट ऑफ वन रुपी कॉइन एंड फाइव रुपी कॉइन विच हैज मोर मास एंड मोर इनर्शिया इज फाइव रुपी कॉइन, बाइसाइकिल और कार में से द कार हैज मोर इनर्शिया, ठीक है। इसका आंसर अपने आप अपनी वर्डिंग में लिख सकते हो, इंग्लिश में ही लिखना है, ओके। प्लीज राइट इट डाउन, हाँ जी, ओके, डन, ओके। आफ्टर दैट अब ध्यान से सुनना, आफ्टर दैट प्लीज मेक द हेडिंग सम एग्जाम्पल्स on the basis of first law of motion। अब तक हमने ये बात समझी है कि जितना मास ज्यादा होगा उतनी इनर्शिया ज्यादा होगा, उतनी ही फोर्स अप्लाई करनी पड़ेगी टू चेंज द स्टेट ऑफ एनी ऑब्जेक्ट फ्रॉम द रेस्ट टू मोशन और द मोशन टू रेस्ट, ओके। नाउ द एग्जांपल ऑन द बेसिस ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, वी विल नाउ एक्सप्लेन सम एग्जांपल सम एप्लीकेशन व्हिच कैन बी एक्सप्लेन्ड ऑन दिस फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। सबसे पहली एग्जांपल जो हमारे सिलेबस में है, हमारी बुक में है, व्हाइल सिटिंग इन अ
बस और कार वी फॉल फॉरवर्ड व्हेन इट सडनली स्टॉप्स एंड वी फॉल बैकवर्ड व्हेन इट सडनली स्टार्ट्स. दिस एग्जाम्पल यू हैव फील इन योर डेली लाइफ. जब भी हम कार में ट्रेवल करते हैं, जब भी हम बस में ट्रेवल करते हैं, एकदम अगर कोई आगे चीज आ गई कार या बस के, एकदम से ड्राइवर ने ब्रेक लगाई, देन वी फॉल अप फॉरवर्ड, है ना, देन वी फॉल अप फॉरवर्ड. अगर एकदम से स्टार्ट हुई तो वी विल फॉल अप बैकवर्ड. दिस कैन बी एक्सप्लेन ऑन द बेसिस ऑफ द फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन. अब सुनो कैसे, कि जब भी कार की हम बात कर रहे हैं, कि हम कार में जा रहे हैं भाई, ठीक है, कार एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रही है, इफ द कार इज इन द स्टेट ऑफ मोशन आर बॉडी विल ऑल्सो बी इन द स्टेट ऑफ मोशन एट द सेम टाइम. मतलब हम भी तो मूव कर रहे हैं ना, तो हमारी भी कौन सी स्टेट होगी, इन द स्टेट ऑफ मोशन. कार भी मूव कर रही है, हम भी मूव कर रहे हैं, मोशन हो रहा है भाई, मोशन हो रहा है भाई, आगे जा रहे हैं, आगे जा रहे हैं. सडनली कुछ आ गया, सडनली कुछ आ गया, एकदम से ड्राइवर. एंड वी हैव द इनर्शिया, वी हैव द मास, सो वी हैव द इनर्शिया. मीन्स हमारी बॉडी की प्रॉपर्टी है कि अगर हम स्टेट ऑफ मोशन में है तो हम रहना चाहते हैं इन द स्टेट ऑफ मोशन. आर बॉडी विल टेंड टू रिमेन इन मोशन, बट सडनली कार स्टॉप हो जाती है. सो अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ इनर्शिया ऑफ मोशन, आर बॉडी विल ट्राई टू रिमेन इन मोशन, बट कार क्या हो गई, स्टॉप. तो हमारी बॉडी भी स्टॉप होने के चक्कर में वो आगे थोड़ी सी फॉल कर जाती है, ठीक है. मीन्स जब भी कार स्टॉप होगी तो हम कौन सी डायरेक्शन में फॉल करेंगे, वी विल फॉल इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन. और जब कार एकदम से स्टार्ट होगी, देन वी विल फॉल बैकवर्ड, ठीक है. ये एक्सप्लेनेशन समझ लगी, ठीक है. अब इस एक्सप्लेनेशन का आंसर अपनी नोटबुक के ऊपर लिखो. फर्स्टली यू हैव टू राइट डाउन द एग्जाम्पल की स्टेटमेंट, की स्टेटमेंट क्या है, उसको हम एक्सप्लेन करेंगे. आई हैव एक्सप्लेन्ड यू, बस उसकी थ्योरी जो है वो लिखनी है. प्लीज राइट डाउन द थ्योरी नाउ, ठीक है. पहले ये वाला लिखना, आफ्टर दैट यू विल राइट द रिमेनिंग पार्ट. तो लिखो, वी फॉल फॉरवर्ड व्हेन बस और कार सडनली स्टॉप्स. वी विल फॉल फॉरवर्ड व्हेन द बस और द कार सडनली स्टॉप्स due to first law of motion. This can be explained on the basis of Newton's first law of motion. Kaise? Because when car is moving, I am specified here as a car, when the car is moving, our body also moving, and due to inertia, we have to write down one word that is called inertia. And due to inertia of motion, kaun sa hai ji inertia, it is the inertia of motion. Due to the inertia of the motion, our body will tend to remain in motion. Ki hamari body will tend to remain in motion, hamari body motion mein hi rehna chahti hai, but car stops and comes to rest. So we fall forward. तो हम कौन सी डायरेक्शन में फॉल करते हैं, इनटू द फॉरवर्ड डायरेक्शन. एकदम से ब्रेक लगी, एकदम से हम फॉरवर्ड फॉल कर देते हैं. एंड सिमिलरली वी कैन एक्सप्लेन other phenomena as well. And similarly we can explain the another phenomena as well. Means कि हम जो second phenomena है, we can fall backward in when the bus or the car start, उसको भी हम ऐसे ही explain कर सकते हैं by the Newton first law of motion. ठीक है, please note it down. ये थी हमारी first example, इसको note down करा. हाँ जी, okay, done. Okay.
अब इसके बाद आती है जी सेकेंड एग्जाम्पल. अब सेकेंड एग्जाम्पल है द लीव्स ऑफ अ ट्री डिटैच इट्सेल्फ व्हेन वी विगोरसली शेक इट्स ब्रांच. द वर्ड आया जी विगरसली. विगरसली मतलब होता है एकदम से, एक झटके से, मतलब जल्दी जल्दी एकदम से हिलाना. तो देखो एग्जाम्पल क्या है, द लीव्स ऑफ द ट्री डिटैच इट्सेल्फ. लीव्स ऑफ द ट्री डिटैच इट्सेल्फ व्हेन वी विगरसली शेक इट्स ब्रांच. मतलब अगर ट्री की कोई ब्रांच है और हम उसको एक झटके से हिलाना शुरू करते हैं, वी आर व्हेन वी आर शेकिंग द ब्रांच ऑफ द ट्री देन सम ऑफ द लीफ विल डिटैच. कुछ लीव्स है, जो कुछ पत्तियां हैं, कुछ पत्ते हैं, वो वाले झड़ जाते हैं, वो टूट जाते हैं, दे विल डिटैच इट्सेल्फ. तो इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं विद द न्यूटन फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन. तो ध्यान से सुनो, जब ट्री की ब्रांच को हमने छेड़ा नहीं, जब हमने ट्री की ब्रांच को शेक करना स्टार्ट नहीं किया, एट दैट टाइम द ट्री, एट दैट टाइम ब्रांच एंड द लीव्स ऑल आर इन द स्टेट ऑफ रेस्ट. हाँ जी ठीक है. एंड ड्यू टू इनर्शिया ऑल द थिंग्स विल ट्राई टू रिमेन एट रेस्ट. हाँ जी ठीक है सर, बिल्कुल ओके डन. नाउ वी शेक द ब्रांच विल कम इन टू द स्टेट ऑफ मोशन, बट ड्यू टू द इनर्शिया ऑफ रेस्ट The leaves will try to remain at rest, but branch तो क्या हो गई, move. Branch कौन सी state में हो गई, motion में. But leaves क्या हो जाएंगे, वो detach हो जाएंगे, वो टूट जाएंगे, क्योंकि वो रहना कौन सी state में जाते हैं, they will try to remain at rest. क्यों, because of inertia. आप अपने दिमाग में बस एक ध्यान, एक चीज अच्छे से डाल लो, अगर कोई भी चीज into the state of motion हो गई और उसके साथ वाली चीज कोई भी attach है, जैसे ब्रांच के साथ अटैच है लीव्स, तो पत्तियां टूट जाएंगी, क्योंकि पत्तियां रहना चाहती हैं इनटू द स्टेट ऑफ रेस्ट. पत्तियों का दिमाग नहीं है, वो ऐसे नहीं कि हम तो भाई रेस्ट में रहेंगे. इट इज ड्यू टू द प्रॉपर्टी कॉल्ड इनर्शिया दैट वी हैव स्टडीड इन द लेक्चर नंबर 1. अच्छे से समझाया था आपको कि इनर्शिया क्या होती है. इट इज अ प्रॉपर्टी किसी भी ऑब्जेक्ट की. अगर रेस्ट में, तो रेस्ट में ही रहना चाहता है वो वाला ऑब्जेक्ट, तो रेस्ट में ही रहना चाहते हैं लीव्स, बट द ब्रांच बिकम इन द स्टेट ऑफ मोशन, सो दे विल डिटैच इटसेल्फ. ठीक है, ये थी अपनी एक्सप्लेनेशन. अब इस एक्सप्लेनेशन को हमने लिखना है इन टू द इंग्लिश लैंग्वेज. तो लिखो जी, द लीव्स ऑफ द ट्री डिटैच इटसेल्फ व्हेन वी विगरसली शेक इट्स ब्रांच बिकॉज लीव्स विल टेंड. टेंड का मतलब होता है ट्राई टू रिमेन. ठीक है, टेंड टू रिमेन एट रेस्ट ड्यू टू इनर्शिया ऑफ रेस्ट एंड व्हेन वी विगोरसली शेक द ब्रांच it will comes in state of motion, so leaves detach itself from the branch. मतलब ब्रांच में से अपने आप को क्या कर लेते हैं, वो डिटैच कर लेते हैं, टूट जाती हैं पत्तियां. ठीक है, सिमिलरली एक और एक्सप्लेनेशन है ऑन दिस बेसिस कि अगर हमारे पास कोई कारपेट है जिसके ऊपर डस्ट लगी हुई है एंड वी स्टार्ट बीटिंग दैट कारपेट विद अ स्टिक, द डस्ट पार्टिकल्स वो बाहर आना शुरू हो जाते हैं. दैट कैन ऑल्सो बी एक्सप्लेन ऑन दिस फिनोमेना. जैसे हमने लीव्स और ब्रांच की बात करी है, वैसे ही कारपेट एंड द डस्ट पार्टिकल, द कारपेट विल बिकम इन द स्टेट ऑफ द मोशन व्हेन द डस्ट पार्टिकल विल ट्राई टू रिमेन एट रेस्ट. सो द डस्ट पार्टिकल वो क्या हो जाते हैं, इट विल कम आउट फ्रॉम दैट कारपेट व्हेन वी बीट दैट कारपेट विद द स्टिक. ठीक है, अच्छे से समझ आ गया ना, प्लीज नोट कर लीजिए इसको. हाँ जी नोट करा.
अब इसके बाद हम दो और एग्जांपल्स करेंगे, बट वो आपको अपनी नोटबुक के ऊपर लिखनी नहीं है. यू जस्ट हैव टू अंडरस्टैंड द फिनोमेना कि उसके बिहाइंड फिनोमेना कैसे काम करता है. पहली एग्जांपल लेते हैं जी हम कैरम बोर्ड की. आपने कैरम बोर्ड खेला होगा, यू हैव ऑल प्लेड द कैरम बोर्ड. अगर मैं एक पायर बना दू, सभी जो हमारे पास गिटियां होती है उनकी एक पायर बना दू, और अगर स्ट्राइकर यूज करूं एंड इफ आई फ्लिक दैट स्ट्राइकर कि नीचे वाली गीटी एकदम से निकल जाए एंड ऑल द रिमेनिंग दैट पाइल विल कम डाउन, मींस वो बिखरता नहीं है, वो एकदम से पाइल नीचे आ जाता है एंड द लास्ट गीटी जो नीचे वाली गीटी होती है दैट विल कम आउट. क्यों होता है वो? बिकॉज ऑफ द इनर्शिया ऑफ रेस्ट, क्योंकि वो वाला जो पाइल है दैट विल ट्राई टू रिमेन एट रेस्ट ड्यू टू इनर्शिया ऑफ रेस्ट, इसलिए वो क्या आ जाता है, नीचे आ जाता है. ठीक है, दिस वॉज द थर्ड एग्जाम्पल. एंड द फोर्थ एग्जाम्पल इज अ कार्ड क्वाइन विद द ग्लास. आपने ये वाली ट्रिक भी देखी होगी कुछ लोगों को करते हुए, ये वाली उसकी डायग्राम है. व्हेन वी फ्लिक द कार्ड ऑन व्हिच देयर इज अ कॉइन एंड देयर इज ग्लास, मींस एक ग्लास है उसके ऊपर कार्ड रखा और उसके ऊपर एक कॉइन रख दिया. अगर मैं एक कार्ड को जल्दी से फ्लिक करता हूं अपनी एक फिंगर से, देन द कार्ड विल गो अवे, द कार्ड विल मूव, बट ड्यू टू द इनर्शिया ऑफ रेस्ट द कॉइन विल ड्रॉप इनटू, मींस वो वाला जो कॉइन है वो आगे मूव नहीं करता, वो इट विल कम डाउन इनटू द ग्लास स्ट्रेट. ओके लो जी, बस आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं. सोज अ न्यूटन फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन विद द एक्सप्लेनेशन. इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डू द न्यूटन सेकंड लॉ एंड सम फॉर्मूलाज इन द न्यूमेरिकल एज वेल. ओके, नाउ प्लीज मेक योर नोट्स प्रॉपरली, शेयर दिस वीडियो टू योर फ्रेंड्स. If you have any queries regarding any topic of physics, please comment down below. I will definitely answer your queries, answer your questions. Until, please keep studying, make your notes properly, stay at home, stay fit, stay healthy. I will see you in the next video. My name is Karan Sidana, signing off. Bye-bye. Shabba khair.